वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे। रोड की हालत देख सकते हैं आप, ये देखिए रोड की हालत। स्विमिंग पूल जो रास्ता बना है उसके ऊपर देखो पार्किंग हुआ है। ये देखो ये रोड बनाया पार्किंग करने के लिए। इलेक्शन से पहले के वादे थे कि इलेक्शन रोड बन जाएंगे तुम्हारे लिए, इधर तो पार्किंग करने के लिए रोड दे रहे लोग। ये अपना ये देखिए। काशीमीरागंज ब्रिज के नीचे फाउंटेन वाला रोड है।